वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। कैसे हम सभी ठीक ठाक खैरियत से हैं। तो आज हम लोग एक चीज़ की हम करने जा रहे हैं, वो हमने ऑनलाइन मंगवाई है। तो पहले तो दिखाते हैं, चेक करें जी। कितने का है ये? 4,000 ना कार है, लगती तो नहीं है 4,000 की। चंगा रह गया यार, खोल यार। खोल इसको। ये इसकी बैटरी सेल चार्ज तनिया है, चार्ज नहीं, चेक करेंगे। अब हम करने लगे हैं, हो गए। अब हम करने लगे हैं अनबॉक्सिंग। ये चेक करेंगे। अच्छा इसकी बैटरी तो लगाओ, लगाते हैं। बैटरी लगाओ, पहले दिखाने दो। ये बैटरी ये बैटरी साथ ये चार्जर साथ ये बोनस में ये मिला। लगा। कोई रिमोट का सेल कोई नहीं। क्या यार जल्दी करो। पूरा ले आइए मेरे पास, पूरा हो तो दूर जाओ। सेल डालो। अब हम करनी होगी इसकी अनबॉक्सिंग। बैटरी लगा रहा है। सेल लगाओ। यार मैं अच्छा, सेल ले अच्छा, उधर फारूक मैं सेल लेके लगी। नहीं है, रिमोट के सेल मेरे पास पड़े हैं, वो लेके आने लगे। अच्छा रिमोट से मेरा कैमरा ना आए मेरे मुझे पूरे ले। चल जी, हो गया। अब ये घड़ी है जी, इसको लगा के अपनी घड़ी उतार ली। लग जावे। क्या चिचकास ये पड़े लगा। अभी मैंने इसमें सेल डाल दिया है। ये बड़ी काम की चीज़ है ये वाली। इसे मैं चलाऊंगा, इसे बोले तू चला के देखी। चला के देखते हैं, पता नहीं चलती कैसी है वो। नहीं मैं चेक करूँगा ना चला के। जल्दी कार ऑन कर, जल्दी कर। ना आपको दराज मिल जाएगी गाड़ी, है ना 4,000 या 1,000 की मिल जाएगी। मैंने तो 1,000 की मंगवाई है, पता नहीं अभी। जल्दी कर लो। नहीं मैं यार मैं उसे चलाऊंगा। मुझे आपकी ड्राइविंग का पता है और मुझे पता है, मुझे आता खेलना यार। ऐसे दोस्त है, अजीब चीज़ है। उसको ऑन कर, हो गया ऑन, उसको भी ऑन कर। तो मुझे हाँ तुम चलाओ। चलता कहाँ से है वो बता ना। ये चल गया। कैमरामैन डब्बों को दोनों को उठाओ खड़े। ओ यार मैनुअल पढ़ना भूल ही गए हम। हैं? मैनुअल पढ़ना भूल ही गए। बल्कि हमें क्या, हमें ये भी उसको उधर रख। अबे यार चल जावे। इसके आपको क्या कहते हैं, वो क्या कहते हैं इसको? चला यार, हाँ से चल रही है। अच्छा उसके वो जो ऊपर उठती है वो भी दिखा जो ऊपर उठती है। ऊपर जो उठती है वो भी दिखा, वो जो ऊपर उठती है। नीचे कर, अब नीचे कर। अच्छा भाई जो क्या कर रहे।
अजीब चीज है यार, बना मुझे बना, मैं पकड़ा हुआ को मुझे भी ये यार। मुझे भी ये करना है। यार कैसा तू चीज। इतने दिनों से मैं इस गाड़ी को व्यवहार कर रहा था। चलो अब तो आज करना मुझे, मैं तो ये दुश्मनी ये क्या टेस्ट कर रहे हैं? मिट्टी की वजह से तो नहीं। वही मेरा फोन। हाँ किया था मोबाइल। व्यू चेक करें जी आप। गाड़ी आ गई। गाड़ी तो मुड़ ही नहीं रही। हैं मुड़ ही ओ नहीं। यार क्या हो गया इसको? रेत रेत क्या है? रेत है ही नहीं तो। मिट्टी। अच्छा चला वैसे चला, चल नहीं दी। जरा हाँ ए यार स्क्रू ड्राइवर उठा, अभी से ऑपरेशन करना पड़ेगा। हाँ क्या हो यार गया? टायर का स्क्रू ढीला हुआ है। हैं? टायर का स्क्रू ढीला। इधर का। इधर ले आ। ये क्या कर? बाय। इधर ले आ। ये आप मत पाएंगे। क्या हुआ? तू नहीं जा रही? बैटरी खत्म हो गई यार। बैटरी नहीं होती है। कंपनी वालों ने डाल के नहीं दी है। चार्ज निकाल के दी। बैटरी खत्म हो गई है। सबर यार। कंपनी वालों ने डाल। चलो छोड़ो, मैं ऐसे चला के देखता हूँ। ऑन कर उसे। एक ऑन करके ऐसे कर उसे। ऐसे कर, ऐसे सीधा आके। मेरे पास है, इधर ले आ। तू चला रही है ना? चला ठीक है। चलानी आती नहीं, कहता मुझे दो मुझे दो। यार बड़ा सामान तो बड़ा मुश्किल है। ये चेक कर, ये चेक कर, ये चेक कर। इधर नहीं यार। चलने लगी यार। ये इधर ओ यार मुझे खा रहा है। नीचे रख के चला रहे हैं। हिम्मत कोई नहीं चलाने। यहाँ बंदा नहीं चला सकता, यहाँ बंद नहीं चला सकता। ओए देखो किधर हो? देखो क्या हुआ? ड्राइवर की कॉल आ रही है। अब्बा ठीक है, पहले से बेहतर करते हैं। बस हो गया। बात करवाऊं ये या संभाली नहीं जा रही। आप दवाई ले। मिलते हैं ना वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।